अस्सलाम वालेकुम। ये एक वर्लपूल का मसाला वॉशिंग मशीन ये बनने के लिए इसमें फॉल्ट आ रहा है F19 का। ये देखिए, ठीक है। इसको हमने स्पिन पे लगा दिया, ये किया, ठीक है। ये मोटर ट्रेन पंप कुछ भी नहीं चल रहा, ठीक है। इसमें कुछ मोटर छोटे, इसका मॉडल नंबर कुछ भी नहीं आ रहा इसमें तो, और ये एरर आ गया F19, ठीक है जी। जो F19 एरर होता है ना, इसका स्विच पहले उतारें, ये कवर उतार दें। कवर उतारने के बाद इसका ये ये फ़ैन ख़राब होता है, ये फ़ैन ख़राब होगा तो भी नहीं चलेगा। और ये सेंसर, ये यहाँ लगा होता है, ये सेंसर इधर होता है। ये फैन मोटर ना चलेगी तो F19 आएगा, जला हुआ होगी फैन मोटर तो F19 आएगा, ठीक है। तो ये मैंने रिप्लेस किया F19, ये मैंने फैन मोटर रिप्लेस किया। रिप्लेस करने के बाद ये इसके अंदर तार लगा दी और इसको सेंसर भी चेंज किया, ये वाला सेंसर भी चेंज हो गया, ठीक है। ये इसका लगाने के बाद अब इसका स्विच लग गया, ठीक है। प्ले किया, ठीक है, ओके। अब ये इसका वाटर पंप चल गया, ये देखिए फैन मोटर में वाटर पंप है, ये अंदर से भी चल गई है, ठीक है। तो जो इसका फॉल्ट था तो ये सेंसर और ये मोटर, फैन मोटर और सेंसर, ये दो फॉल्ट हैं इसके। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। शुक्रिया।